ਧਨ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਗੁਣ ਤੇ ਉਸ ਦੀਆਂ ਸ਼ਕਤੀਆਂ ਦਾ ਬੜੇ ਸੋਹਣੇ ਢੰਗ ਨਾਲ ਵਰਣਨ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਨਾਲ-ਨਾਲ ਮਨੁੱਖ ਦੀਆਂ ਕਮਜ਼ੋਰੀਆਂ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਆਗਣ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਨਿਖੇੜਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ताकि मनुखन अपनिया कमजोरिया का पता चल सके आखिर ऐसा की है जिस करके परमात्मा नहीं मिल रहा गुणा का सागर है मनुख औगुणों का सागर है परमात्मा के गुण नहीं गिने जाते मनुख ने औगुण भी गिणने नहीं। ਜੀਤਾ ਸਮੰਗ ਸਾਗਰ 네ਰ ਭਰਿਆਉ ਤੇ ਤੇ ਆਗਣ ਹਮਾਰੇ ਹੁੰਦੇ ਤੇ অনন্ত ਆਗਣ ਨੇ অনন্ত ਆਗਣ ਨੇ ਪਰ ਮੂਲ ਕਮਜ਼ੋਰੀਆਂ ਮੂਲ ਆਗਣ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਪੰਨ ਨੇ ਜਿਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗਣਪ ਦੇਛ ਲਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਲੋਭ ਮੋਰਲ ਅਹੰਕਾਰ। ਧੰਨ ਵਰੁਨ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਬਾਣੀ ਸਸਕ੍ਰਿਤੀ ਸ਼ਲੋਕ। ਇਹਨਾਂ ਪੰਜ ਕਮਜ਼ੋਰੀਆਂ ਨੂੰ ਬੜੇ ਸੋਹਣੇ ਢੰਗ ਨਾਲ ਪੂਜਾਦਰਸ਼ ਕਰਕੇ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਦਰਸਾਉਨੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਪੰਗ इन औगुणा सदगुरु मोह तो आरंभ कर देने मोह मेरा, मेरा जो मेरा है उसने पकड़ो पकड़ हो जाती पकड़ मोह जो मेरा नहीं उस मोह भी नहीं उस पकड़ भी नहीं जो मेरा है उस थोड़ी जी भी चोट लग जाए खराश लग जाए टूट भज जाए तड़प उठती है आत्मा चीख उठता है मनो लेकिन जो मेरा नहीं इस पकड़ नहीं जिसका मरो नहीं चाहे कल बर्बाद हो कल मिटदा आज मिट जाए कोई दुख नहीं कोई संताप नहीं घर एक बच्चा मासूम बच्चा बीमार पै गया है सारा घर उदास हो गया मोह है पकड़ है मेरा है लेकिन किसी देश किसी शहर महामारी करके सारा शहर बीमार पे कोई आ नहीं निकल निकलती क्यों उस नाम वो नहीं वो मेरा नहीं उस बीच पकड़ नहीं व्यक्ति जी वस्तु टूट भज जाए नुकसान हो जाए आ निकल जाती है लेकिन बहुत बढ़िया किधरे बर्बादियां हो जा अगर उस मओ नहीं वो मेरा नहीं तो कोई आह नहीं निकलती कोई चीख नहीं निकलती, कोई अफसोस नहीं आता जो मेरा है जिस मोह है आज नहीं तो कल संबंध टूटेगा मेरे खत्म आने संबंध टूटेगा या जो मेरा है उसके खत्म होने संबंध टूटेगा संबंध से टूटेगा चाहे जो मेरा है वो टूटे या मैं टूट है वो खत्म हो जाए या मैं खत्म हो जाऊ रिश्ता टूटेगा संबंध टूटेगा बस इसी टूटने का दुख इसी टूटने का गम जो मेरा है उसी मोह है और जिस विच मोह है उसी विच बड़ी भारी पकड़ बड़ी भारी पकड़ है और कितनी भी पकड़ क्यों ना हो गई हथों दे तो वस्तु ये हस्ती जो कुछ भी है आखिर एक ना एक दिन अखों की पकड़ ढिल हो जे पकड़ ढिल ना हो तो जिसन पकड़े है, शायद वो ही मुर्गा हो जाए उ ढिल्ला हो जाए आखिर संबंध टूटना है दुख सारा मनुख दे को मूहद मेरे द और जितना मनुख मेरा मेरा करदा है उतना ही मोहबत जाता और जितना मोहबत जाता है उतना ही दुखी हो जाना बेचैन हो जाना परेशान हो जाना वो आपधरे थोड़ा किधरे बहुत किधरे बहुत ज्यादा है मऊ परिवार का सहजे सहजे जैसे जैसे पता चलता है ये मेरा पिता बच्चे जैसे पता चलता है ये मेरी मां मेरी बहन ये मेरा भरा और जितना प्रतीत आंदा है मेरा है मेरा है मेरा है उतना ही मोह बच जाता है उतनी ही पकड़ चल के घर मेरी धन संपदा मेरी मेरी कुल, मर्यादा मेरी, मेरी शक्ति मेरी ताकत मेरा स्वप्न, मेरी जिंदगी मेरे का वसारा बहुत ज्यादा हो जाता है मोहद फैलाओ जितना वद्दा है बस मनुख का दुख भी उतना ही वाता जा उतना ही रहे उतना ही वाता जा नींद सो नहीं सकता कारण नाल मोह है जिस मेरे भी मोर लाई है आखिर मोह मिटती है जिस ते मोहर लाई है वो भी मिटती ਬਸ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਦੋ ਇੱਥੋਂ ਬੀਜੇ ਨੇ ਇੱਥੋਂ ਸੰਤਾਪ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਦੋ ਚਾਰ ਉਦਾਹਰਣਾਂ ਰਾਹੀਂ ਮੈਂ ਸਪਸ਼ਟ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂ ਮਾਂ ਬਾਪ ਦਾ ਇਕਲੋਤਾ ਬੱਚਾ ਵਾਂਗ ਰੰਗ ਪੰਛੇ ਵਰਿਆਂ ਦਾ ਗੁੰਮ ਹੋ ਗਿਆ नहीं लभ रहा अख़ा हर पासे पैर हर पासे दौड़ रहे हैं दिल हर वक्त याद कर रहा है अखा छम छम हंजों जीवन बहुत पीड़ा बतीत हो रहा है जो मेरा सी जिसे जिस सहजे सहजे विछोड़े दुखा पैदा गया क्यों समा सब कुछ नो नाट देता है समा जख्मां भर देता है बहुत समा लं गया साल हो गए उस बच्चे नो गुम होया अचानक आज किसी ने दर दस्तक दी और उसने आके आख्या जो बच्चा जो बहुत पहले किधरे गुम होया सी उस मैं वेख्या जिस हार भी तुम गल कहने सी, तो हार उस दे गल दे गए आके देखो है कुछ हो दिया। हार रंग रूप मेल खांक के प्यो तो ने सीने नाल लाया माँ ने अखों बिठाया विछड़ोड़ा मिलाप दे सुख विच बदले हंजू हसियां विच बदले बड़ी खेड़े विच बदलया दुख सुख देच तब्दील होया अन सालदा बिछोड़ा मां ने ममता डुल डुल के डोली तन्ने प्यार दे मानो सागर उंगड़ा दिता देख वेख के मां भरबा ने पालन पोषण इस तरह चल रहा है दिन लंघ गए, बच्चा बहुत खुश इतनी ममता मिल रही है इतना प्यार मिल रहा है वो तो भी खेड़े वो तो भी खुशी मांगनो बच्चा मिल गया जानो तो उत्तर मिल गया मोना देवी प्रसन्नता पर आज किसी होर ने आके द्वार पे दस्तक दी आख्या जिस बच्चे नु तुसी ले आयो ए थोड़ा नहीं बड़ा बच्चा थे मैं देखे होर है इस बच्चे ने उसी बच्चे गल चुहार उतार के आप खाया दिखाइए जद जाके मां ने देखे लिया बहुत नेड़े मेल सी आवाज मेल सी चाल ढाल मेल सी मां ने सीने चला उंगल पकड़ी उस बच्चे कर लिया है नजर जिस हूं लचे तीकिया पहले लिया नजर फिर गई हूं अखों उस लिए था नहीं सी घर देख भी, उस मानो था नहीं सी। धारा मौ भी बदल गई दूसरे बच्चे टिक गई सारा प्रेम सारी ममता मां के पिता दी इस नवे लेंदे बच्चे देते डुलन लग गई। पहला मायूस रहन लग गया दुखी रहन लग गया जिसे बूटे नू पानी ना दे हो कौनान लग पेंदा है मासूम बच्चा ममता तो वांझा रह गया प्यार तो वजा रह गया सत्कार तो वजझा रह गया कुमराण लग गया, दूजा खिड़न लग गया वड़न लग पफुल्लित आने लग पे ला बच्चा इतना कुमला गया इतना मुरझा गया मुरझा के टूट गया मिट गया सुतें अब दी नींद सौं गया हमेशा नींद सौंप गया इस बच्चे नु मुर्दा देख के ना मां अखां च हंजू ना पिता होके, बस संस्कार कराए, कोई गम नहीं कोई दुख नहीं कोई संताप नहीं क्यों इस मोह नहीं मोह क्यों नहीं मेरा नहीं मेरे नाल जो मेरा नहीं उस नाल का लेकिन दास करके घर वापस ही आए ने, एक सज्जन ने आके दसिया मित्रों जिस तरह दास स्कार करके आयो थोड़ा बच्चा जिसन ले के आयो ए नहीं है थोड़ा। सबूत मुहैया कर देते ताइया मार के रो मां चीखा निकल गई पिता दिया घर माना का सागर बन गया बरगट घाट बन गया उन्हें जिस घर खुशियों के फुल खड़े सन, उन दुखों के कंडिया तो इलावा और कुछ भी नहीं हुआ जिथे खुशी की रोशनी सी दुखों के हैंरिया तो इलावा और कुछ भी नहीं मां अपने केस पुटती है उठा अपना स्थिर दीवार मार सा बगीचे का फुल मुरझा गया ਉਥੇ ਮੇਰਾ ਸੀ ਮੁਰਝਾ ਗਿਆ ਉਥੇ ਮੇਰਾ ਸੀ ਟੁੱਟ ਗਿਆ ਉਥੇ ਮੇਰਾ ਸੀ ਜਾਂਦਾ ਰਿਹਾ ਤੋ ਦੁੱਖ ਮੇਰੇ ਦਾ ਉਹ ਨਵਾਂ ਲੜਕਾ ਤੇ ਇੱਕ ਸਾਹਮਣੇ ਖੜਾ ਹੈ ਤੇ ਮੇਰਾ ਨਹੀਂ ਉਸ ਨਾਲ ਮਲ ਵੀ ਟੁੱਟ ਗਿਆ ਇਹ ਸਦਾਰਨ ਨਾਲ ਸਪਸ਼ਟ ਹੋ ਗਿਆ ਜੋ ਮੇਰਾ ਹੈ ਉਸ ਉਸ ਵਿੱਚ ਮੋਰ और जिस विच मोह है छोटी जी खराश भी बर्दाश्त नहीं पर जिस विच मोह नहीं जो मेरा नहीं रेजा रेजा हो जाए टूट के कोई दुख नहीं कोई संताप नहीं संताप मोह दुख ये सारे उठे तो कट्ठे हो जाते हैं जिथे मेरे भी मोर घर, मेरी कुल मेरी इज्जत मेरी मान मर्यादा मेरी धन संपदा तो जो मेरा नहीं उस नो नहीं दरअसल मनुख ने मेरे भी मोर मिथ्या त लाई है मेरी भी मोर सचते नहीं ला सकिया वाकई जिसन कह सकता है ये प्रभु मेरा है। ये परमात्मा मेरा है और वो मेरा ऐसा है कि सारी कायनात भी उस वाखे मेरा है मेरा है पावी वह बदता नहीं कटदा नहीं सबदे हिस्से यकसा आनंद आंदा है।, है, लेकिन ਮੋ ਇੱਕ ਐਸਾ ਪੜਦਾ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਐਸਾ ਅਗਿਆਨ ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਕਰਕੇ ਇਹ ਮਿੱਥਿਆ ਨੂੰ ਤੇ ਗੱਲ ਨਾਲ ਲਾਂਦਾ ਹੈ ਸੱਚ ਤੋਂ ਕੋਸਾਂ ਦੂਰ ਭਜਦਾ ਹੈ ਔਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੋਹ ਦੇ ਦੰਦਲ ਦੇ ਅਸਕੇ ਰਹਿ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਮੋਹ ਦੇ ਖੂਦੇ ਡੋਕੇ ਰਹਿ ਜਾਂਦੀ ਹੈ और ए मेरे दा विस्तार सिर्फ मनुखां तक ही नहीं कि मेरा भाई मेरी माँ, मेरा पिता मेरी पत्नी मेरे बच्चे अगाना चल के एमो संपता ते हो जांदा है धन ते हो जांदा है मौजूदा दौर दे कुछ मनुखां ते विश्वास घटता जा रे मुक्ति मनुख नाल पकड़ घटती जा रही है मनुख सियाणा होंदा जा रहा चंचल होंदा जा रहा बौद्धक होंदा जा रहा है और जितना बौद्धक होंदा जा रहा है मनुख की पकड़ मोहनुख नाल घट के मनुख की पकड़ धन संपदा नाल ज्यादा हो गई पुत्र धोखा दे सकता है भरा मुंह फेर सकता है लेकिन धन दोखा नहीं दे सकता मुंह नहीं फेर सकता जैसे इस वरतेंगे वरत सकते हैं आप पर जैसे पुत्र वरतना चाहिए नहीं वरत सकते जैसे पति आखी है या पत्नी न कुछ कही है लाजमी नहीं कि तो एक दूसरे दी मन किसी थां ते नौकर भी इनकारी हो सकता तो इस सदी दे मनुख का मऊ धन बहुत ज्यादा हो गया पदार्था ज्यादा हो गया और सहजी सैदी हालात ऐसे बनते जा रहे पदार्थ की खातर धन की खातर संपदा की खातर पह कुर्बान किया जा सकता है मां बाप छोड़े जा सकते हैं पुत्र तो भी मह मोड़िया जा और पत्नी पति दार भी हैं तलखियां पैदा हो सकता हलीब पैदा हो दीवारा खड़िया हो सकती और जद भी इन्होंने रिश्तों देख दराड़ देखो दीवार देखो दूरिया देखो तो पव गिणती कारण धन आ गया धन की पकड़ ज्यादा धन नो ज्यादा और इतना ज्यादा इस धन पूजा होंगी सब तो वह त्योहार दिवाली दिवाली वाले दिन लक्ष्मी पूजन धन की पूजा कोई इस अपने मां की पूजा नहीं करता पिता की पूजा नहीं करता पुत्रा की पूजा नहीं करता पत्नी की पूजा नहीं करता पति की पूजा नहीं करती पत्नी लेकिन सारे मिलके धन्दी पूजा तो अचेतन मन दे धन की पकड़ बहुत ज्यादा और मूल कारण धन जैसा है धन ना नहीं कर धन रखी रखिए और जो इसका इस्तेमाल करिए धन कोई हो जत नहीं कर इस सदी रे शिखर शिखरदाते है बड़ी प्रगल है इस तले है परवान की पकड़ कुल की पकड़ मान मर्यादा की पकड़ और ठेलर्स अपने तम की पकड़ अपने रूप की पकड़ अपने जोबन की पकड़ एक बहुत व्डा विस्थावर है और ऐसा जागता है जैसे मोह नापना औखा है इस वास्ते मनुख दे दुखों ने भी नापना बड़ा औखा है तभी थे धन गुरु अर्जुन देव जी महाराज फरमान कर रहे हैं हे मोह तू बहुत बलवान है हे मोह तू बहुत शक्तिशाली है तू अपनी जाल सारे पाई हो ਤੂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਦੇ ਹਸਾਂ ਕੇ ਰੱਖੇ। ਮੌਲ ਨੂੰ ਕੰਬੜਨ ਹੀ ਰੀ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਸਿਆਣੇ ਲੋਕ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਬਿਆਵਾਂ ਦੇ ਕੰਡੇ ਤੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ। ਜਿੱਥੇ ਪਾਣੀ ਘੁੰਮਰੇ ਆਵੇ, ਲਾਜ਼ਮੀ ਉੱਥੇ ਖੱਡਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਚਾਰੇ ਪਾਸੇ ਦਾ ਪਾਣੀ ਉਸ ਨੂੰ ਭਰਨ ਲਈ ਦੌੜਦਾ ਹੈ। ਔਰ ਜੈਸੇ ਉਸ ਖੱਡੇ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਭਰਨ ਲਈ ਦੌੜਦਾ ਹੈ, ਪਾਣੀ ਦਾ ਘੇਰਾ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਘੁੰਮਣ ਡੱਪੰਡ ਹੁਸੈਨੂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਘੁੰਮਣ ਗੇਰੀ ਸੈਣੀ ਤੈਰਾਕ ਵੀ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਅਗਰ ਕੋਈ ਉਸ ਘੁੰਮਣ ਗੇਰੀ ਚ ਫਸ ਗਿਆ ਨਿਕਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਹਾਂ ਉਹ ਤੋਂ ਨਿਕਲਦਾ ਹੈ ਜਦ ਸਰੀਰ ਦੇ ਚੋਂ ਪ੍ਰਾਣ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦੇ ਜੀਨ ਦਾ ਮਨੁੱਖ ਜਿੰਨਾ ਸੰਘਰਸ਼ ਕਰਦਾ ਹੈ ਨਿਕਲਣ ਦਾ उतने ही उस गेरी च है, उतना ही है, उतने ही गोते खाता है और जितना संघर्ष करता है उतने ही प्राण निकलने शुरू हो जाते और जब सारे निकल जाते हैं प्राण यह भी घूमण घेरी चा निकलता है पर आवर का मऊ धन का मऊ संपदा का मऊ जीवन का मऊ माण मर्यादा का मऊ ਐਸੀ ਗੁੰਮਣ ਘੇਰੀ ਹੈ ਇੱਕ ਦਫਾ ਜਨਮ ਦੇ ਲੈ ਕੇ ਜਦ ਮਨੁੱਖ ਪਸਦਾ ਹੈ ਤੋ ਮਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਉਸ ਗੁੰਮਣ ਘੇਰੀ ਚੋਂ ਨਿਕਲਦਾ ਹੈ ਪਰ ਇਹ ਗਲ ਵੱਖਰੀ ਹੈ ਇੱਕ ਗੁੰਮਣ ਘੇਰੀ ਚੋਂ ਨਿਕਲੇ ਹੈ ਫਿਰ ਜਨਮ ਆਉਣਾ ਹੈ ਫਿਰ ਗੁੰਮਣ ਘੇਰੀ ਫਿਰ ਜਨਮ ਆਉਣਾ ਹੈ ਫਿਰ ਗੁੰਮਣ ਘੇਰੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਨੰਤ ਜਨਮ ਗੁੰਮਣ ਘੇਰੀ ਚ ਹੱਸਦਾ ਹੈ ਮਰਦਾ ਹੈ ਫਿਰ ਗੁੰਮਣ ਘੇਰੀ ਚ ਪਸਦਾ ਹੈ मरदा है फिर घूमन बेरी हसदा है और मरदा है इस तरह अनंत जन्म दुखा दे बतीत होंगे अनंत जन्म का संताप मनुख को दे कोल जमा होंदा जा रहा जमा होंदा जा रहा जमा होंदा जा रहा ठीक आखे है मंगो घूमन बेरी मो चक्कर वांखो नहीं जहरे वाको सीर है भरतरी ने ठीक आखिर मौन ऐसी गेरी है, इसी ची मनुख तड़क के जान्दा। और निकलना जीन दे जी उसने हो जाता है कठिन हो जाता है लिहाजा धनगुरु अर्जन देव जी महाराज ने मोहन जो पहन देती है इतना ही मनुख दिया बोल कमजोरिया का जिक्र करना आरंभ कर देने, ये ठीक ही है वाकई यही कैसा चक्कर यही ऐसा है यही एक ऐसा घेरा है जिस फसद मनुख निकलना कठिन हो जाता है अस्सी नब्बे साल का भी मनुख हो जाए सौ साल का भी मनुख हो जाए जीवन का मोह संबंधियों का मोह ਧਨ ਸੰਪਦਾ ਦਾ ਮੋੜ ਛੋੜ ਗਾਨੇ ਮਨ ਹੋਰ ਹੋਰ ਗਿਆ ਹੈ ਅਸਤਾਏ ਜਦ ਕਦੀ ਐਸੀ ਵਿਚਾਰ ਚਲੇ ਤੋ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਉਹ ਮਿਰਦਮਾਤਾ ਚੇਤੇ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਲਾਲਵਨ 90 ਸਾਲ ਦੀ ਕਗੜਾ ਸਰੀਰ ਹੱਡੀਆਂ ਦਾ ਰਾਚਾ ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਚੱਲ ਕੇ ਆਈ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਯਾਨੀ ਜੀ ਮੇਰੇ ਲਈ ਅਰਦਾਸ ਕਰੋ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸੋਚੀ ਪੈ ਗਿਆ ਭਇਆ ਪੁਰਾਣਾ ਚੋਲਾ ਚੋਲਾ ਪੁਰਾਣਾ ਗਿਆ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਇਹੀ ਆਖਦੀ ਹੋਵੇਗੀ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਸੰਭਾਲ ਲਵੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਖ ਦਸਵਾ ਮੇਰ ਅਰਦਾਸ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕਿੰਨੇ ਕਿ ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਮੇਰਾ ਪਰਪੋਤਾ ਖੇਡ ਰਿਹਾ ਹੈ ਬਸ ਇਸ ਦਾ ਵਿਆਗ ਇੱਕ ਕੇ ਮਰਾ ਅਰਦਾਸ ਕਰ ਮੈਂ ਖ ਨਹੀਂ ਮੇ ਇਹ ਅਰਦਾਸ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਤੂੰ ਆਪਣਾ ਵਿਆਹ ਦੇਖਿਆ ਨਹੀਂ ਰੱਜੀ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦਾ ਵਿਆਹ ਦੇਖਿਆ ਨਹੀਂ ਰੱਜੀ ਪੋਤਰੀਆਂ ਦਾ ਵਿਆਹ ਦੇਖਿਆ ਨਹੀਂ ਤ੍ਰਿਪਤ ਹੋਈ ਤੂੰ ਯਾਦ ਰੱਖ ਪਰਪੋਤਰੇ ਦਾ ਵਿਆਹ ਦੇਖ ਕੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰਟਿਆਂਗੀ ਤੇ ਮੌ ਦਾ ਘੇਰਾ ਹੋਰ ਵੱਡਾ ਹੁੰਦਾ ਜਾਏਗਾ ਹੋਰ ਵੱਡਾ ਹੁੰਦਾ ਜਾਏਗਾ ਅਰੇ ਮਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਘੇਰਾ ਟੁੱਟਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਧਨ ਨੇ ਪਰ ਵਨਪ ਤੂੰ ਮੰਥ ਤੇ ਬੈਠੇ ਪ੍ਰਾਣਾਂ ਦੇ ਨਿਕਲਣ ਤਵੋ ਬੈਠੇ ਮੌ ਮੌ ਦੇ ਖੇਰੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦੇ ਬੜੇ ਸੂਰਬੀਰ ਮੌਨੋ ਜਿੱਤਲੇ ਮੇਰੇ ਨੂੰ ਜਿੱਤ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਮੌਨੋ ਜਿੱਤ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਪ੍ਰਭੂ ਉਸ ਨੂੰ ਗਲੋਕੜਿ ਖਿਲਾੰਗ ਅਰੋ ਜੀਵਨ ਦੀ ਬਾਜ਼ੀ ਵਾਕਈ ਜਿੱਤ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਾਕਈ ਸਫਲ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਹੈ